हेलो गाइस, सो वेलकम टू वेनिस ऑफ द ईस्ट पलम इन द साउथ प्रोविंस इट इज़ द कैपिटल ऑफ साउथ सुमात्रा और इसको वेनिस ऑफ द ईस्ट वेस्टर्न लोगों ने इसका नाम दिया है क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल वेनिस की तरह मतलब पानी के बीच पानी है बीच में में पानी है और आसपास बस्तियां हैं लोगों की रिहाइश है खैर वो अभी नहीं सकूँगा तो अभी हम हैं सुल्तान महमूद सेकंड द सेकंड के सेकंड इस एयरपोर्ट का नाम है कोई बहुत बड़ा एयरपोर्ट नहीं है छोटा एयरपोर्ट है आ, लेकिन ठीक है काफ़ी साफ़ सुथरा है और मैंने बाहर वीडियो नहीं बना सका जल्दी में थे तो बाकी यहाँ पे मूसी रिवर है और सात सौ कुछ किलोमीटर है ये पलमबांग जो शहर है ये सातवां बड़ा शहर है पूरे इंडोनेशिया का इंडोनेशिया का सातवां जो पलमबांग जो शहर है ये सातवां बड़ा शहर है और इसकी बड़ी रिच हिस्ट्री है यहाँ पे बहुत वॉर्स हुई हैं ब्रिटिशर दर्च आपस में लड़ते रहे हैं फिर उसके बाद सुल्तान महमूद जो है बदरुद्दीन साहब ये इनसे जंगें लड़ते रहे हैं कभी हारे हैं जीते हैं तो इसकी बहुत रिच हिस्ट्री है मैंने अब, अब यहाँ से आगे निकलना है हमारा आठ से दस घंटे का ट्रैवल है बाई रोड टू पगारालम मेरे दोस्त मुझे लेने आ रहे हैं गाड़ी पे। तो जितना शहर मैं दिखा सका मैं दिखाऊंगा, लेकिन यहाँ पे हमने रुकना नहीं है क्योंकि हो सकता है कल ईद हो जाए या फिर एक दिन बाद ईद हो जाए और हमने आलम पहुँचना है आलम जहाँ पे टी प्लांटेशंस हैं और कॉफ़ी प्लांटेशन है जो मैंने आपको दिखानी है इस शहर को मैंने एक्सप्लोर करना है लेकिन अभी मेरे पास वक्त नहीं है जैसे ही मुझे वक्त मिलेगा तो मैं ज़रूर जो है ना इस शहर को एक्सप्लोर करूँगा थोड़ा सा आपको एयरपोर्ट दिखा देता हूँ कोई इतना ख़ास बड़ा एयरपोर्ट नहीं है ये देखें ये लगेज की रेलिंग्स हैं टोटल चार हैं यहाँ पे और कुछ ज़्यादा नहीं है बैगेज क्लेम के चार रेल यहाँ पे बाकी I don't know, ये कपड़ा मैं देख रहा हूँ यहाँ पे जगह जगह पे इसके बारे में मैं जानने की कोशिश करूँगा कि ये क्या है किसी ने इसको सिल्क बोला था किसी ने कुछ बोला था मी टच इट और फील करते हैं आई थिंक uh, हमारे यहाँ पे जब शादियाँ होती हैं लोगों की तो जब यहाँ पे हमारे पाकिस्तान में जब शादियाँ होती हैं तो उनकी बेडशीट तोहफे में जो ससुराल वाले हैं ना वो देते हैं वैसा वैसी फील आ रही है मुझे तो इसकी वो एक अजीब सा था मुझे तो उस पर बड़ी ख़ारिश सी होती है मैं तो कभी वो बेड शीट यूज़ नहीं कर सका खैर कुछ लोगों को वो बड़ा एक लग्जरी लगती है बट नॉट फॉर मी एनी वेज बाकी वीडियोज़ में आपको बाद में दिखाता हूँ मैं अपना बैग उठा लूँ जैसे ही आता है और लेटर Okay, so this is बंग famous bridge, Ampara bridge. तो इसकी खासियत ये है एक तो ये ख़ूबसूरत बहुत है और ये रिवर मूसी के ऊपर बना हुआ है और आधा शहर इसके लेफ्ट साइड पे है और आधा शहर इसके राइट साइड पे है तो अब हम इसको क्रॉस कर रहे हैं ये घड़ी ख़राब है टाइम वाला दिखा रही है सो दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड द वेनिस ऑफ ईस्ट क्योंकि यहाँ पे ये फ्लोटिंग मार्केट्स हैं इसके इस दरिया के इर्द गिर्द आधा शहर इस तरफ है और आधा शहर इसके इस तरफ है जी भाई yeah, I mean. अभी हम रुके हैं खाना खाने के लिए और ये हमारी गाड़ी है अमेजिंगली वन पॉइंट जीरो है बट इट्स राइट तो uh, अभी हम इस रेस्टोरेंट में आए हैं इसका नाम है पम्पिक एलन सो This is Pempek Allen. It's quite a place, right? Open air, like no, airy hai, kula kula hai. ये इनका किचन है यहाँ पे ये इनका स्टाफ खड़ा हुआ है बाकी पानी है और ये पापड़ ये जो बहुत खाते हैं ये हाथ धोने की जगह है ये पीछे एक चाइनीज का घर है और मुझे कैसे पता चला है? मैं आपको जाके बताता हूँ हाँ गिव मी वन मिनट दिखा तो दूंगा आपको ये एक बहुत प्योरे होने हो छोटी सी मस्जिद बनाई हुई है हट में ओके तो ये चाइनीज़ का घर कैसे है वो yeah. तो मैं आपको बताता हूँ मुझे कैसे पता चला बिकॉज ऑफ दीज ड्रैगन्स और बेसिकली ये लाइन्स हैं ठीक है या ड्रैगन वट्स इज़ कन्फ्यूजिंग और ये चाइनीज़ का घर है और ये नैनजिंग में मैंने देखे थे जिस शहर में मैं रहता था तो मुझे वहाँ से गुमान हुआ कि ये उनका है ये चाइनीज़ का घर है फिर मैंने पता किया इन लोगों से तो इन्होंने कंफर्म किया इस बात को कि ये हाँ चाइनीज़ का ही घर है यहाँ पे एक बहुत प्यारी आबशार है और एक कोई फार्म सा बनाया हुआ है इन्होंने यहाँ पर भी कुछ देर पहले बतखें थी अब बता कहाँ चली गई मुर्गियाँ भी थी कुछ वो भी पता नहीं कहाँ चली गई और ये खूबसूरत है आपका गाइस right, मेरा खाना आ गया है मैंने पिन डाउन ऑर्डर किया था ये राइस है इसके साथ श्रिम्स है और ये यहाँ की स्पेशलिटी है तो मैंने इसलिए मैंने कहा जहाँ पे पलमबाग में यही ऑर्डर किया जाए सॉस है इसके साथ और स्पाइसी फूड है तो थोड़ी देर बाद कम्बर भी उन्होंने काट के दिए साथ ही मेरे पास एवोकाडो का जूस है जो बहुत टेस्टी है सो कैलकुलेटेड हाँ खैर मैंने सॉरी मैंने खाना खा लिया यहाँ पे मैंने श्रिम्प्स लिए थे उसके साथ राइस थे श्रिम्प का एक सूप था ये यहाँ की कोई स्पेशलिटी थी पलम बांग की ओके नॉट सो गुड नॉट सो बैड बट लाइक के पेट भर गया अच्छा मज़ा आया पैसा वसूल खाना था पेम्पेक खाया यहाँ पे और बाकी नॉट बैड और मौसम आज बहुत प्यारा हुआ हुआ है इस शहर के बारे में मशहूर ये है कि यहाँ पे ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है ये गर्म है इलाका है और थोड़ा सा ये नीचे की तरफ है और मैंने जाना है अब ऊपर की तरफ जो जिस सिटी जिस टाउन में मैं जा रहा हूँ वो है पगार आलम वो थोड़ा सा हिली एरिया भी है वहाँ पे प्लानेशन भी हैं और वो ठंडा भी होता है तो जो मेरे दोस्त हैं जिनकी ये गाड़ी है वो ये मुझे बता रहे थे कि एकदम मौसम चेंज होगा तो अपने जो कपड़े वपड़े हैं ना वो बिल्कुल रेडी करके रखो तो एकदम मौसम चेंज, चेंज होगा मैंने कहा ठीक है एक जैकेट मैं लेके आया हूँ टेंशन नहीं है यार ये आ, जो ना ये ब्रो ओके सो बिजी जॉब सो यहां पे आपको कुछ खाने दिखा देते हैं क्वाइट फ्रेंडली एंड लाइक नाइस ओके इफ आई थैंक okay? okay, right. पे है All right. अच्छा मैं ज़रा फिर थोड़ा बैठता हूँ और थोड़ी देर में फिर आपसे बात करते हैं आगे जाते हैं जब मैं ज़्यादा वीडियो फिल्मिंग नहीं कर सकूँगा क्योंकि आगे जो है ना सिर्फ सफरी सफर ही सफ़र है और अगर कोई खास चीज आएगी तो ज़रूर दिखाऊँगा आपको और अंधेरा भी होने वाला है दो तीन घंटे के अंदर इंशाल्लाह फिर बाद में